अस्सलाम वालेकुम। आज की हेल्थ टिप ऑफ द डे के साथ मैं डॉक्टर अमनाद फारूकी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम जिस हेल्थ टिप की बात करने जा रहे हैं वो है खराटों के बारे में। जी हाँ, स्नोरिंग या खराटा। खराटे सिर्फ एक शोर है जो नींद के दौरान पैदा होता है या ये किसी बीमारी की अलामत है? आज हम इस बात पे गुफ्तगू करते हैं। खराटे कब सिर्फ एक शोर होते हैं और खराटे कब बीमारी की अलामत हो? खराटे पैदा क्यों होते हैं और खराटे पैदा होने की आम वजूहात कौन कौन सी हैं? स्लीप एपनिया क्या चीज़ है और खराटों का इलाज कैसे करते हैं? हम इन बातों पे गुफ्तगू करते हैं। याद रखिए कि जो खराटे हैं ये एक ऐसा शोर है, एक ऐसी आवाज़ है जब कोई शख्स, मर्द औरत बच्चे सो रहे होते हैं तो उनके नाक और हलक के अंदर से ये पैदा होता है और ये उस वक्त तक जारी रहता है जब कोई शख्स जाग नहीं जाता। नींद के अरसे के दौरान जारी रहता है और जागने में खत्म हो जाता है। तो खराटे एक शोर ही है, आमतौर पे बीमारी की अलामत नहीं है। मगर कुछ लोगों के अंदर ये चीज देखी गई है कि अगर उन मरीजों के अंदर खराटों के साथ साथ उनकी फैमिली ने नोट किया हो या उस शख्स को खुद लगा हो कि नींद के दौरान उस मरीज का सांस बंद हो जाता है, वो शख्स बार बार करवट बदलता है, टांगे मारता है या नींद के दौरान हड़बड़ा के उठ जाता है, उठने के बाद फिर दोबारा सो जाता है और जब गहरी नींद हो जाता है फिर उठ जाता है और फिर सो जाता है और ये सारा अमल नींद के दौरान चलता रहता है। या वो शख्स जो सोते तो उठा है, 6-8 घंटे की नींद पूरी कर ली है, लेकिन उठने पे भी फ्रेश नहीं है, ताजा दम नहीं है, सुस्त ही है, चुस्ती अभी तक नहीं आई। तो ये वो लोग हैं जिनके अंदर खराटे एक बीमारी की अलामत हो सकते हैं जिसका नाम है स्लीप एपनिया। स्लीप एपनिया एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसमें नींद के दौरान इंसान का सांस रुक जाता है। जब सांस रुक जाता है तो उसकी वजह से जिस्म में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। जब जिस्म में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो दिमाग इस चीज को पहले सेंस करता है और उस शख्स को हुक्म देता है कि करवट बदलो, उठ के बैठो, दाएं हो जाओ, बाएं हो जाओ, या हड़बड़ा के उठ जाता है शख्स। ऑक्सीजन की कमी होती है, वो और जोर से सांस लेता है। और ये वाला शख्स जिसका सांस नींद में बंद होता है, ये उस शख्स के तौर पे होता है जो सुबह जागने के टाइम पे भी जाग रहा है और रात की नींद के दौरान भी जाग रहा है, 24 घंटे जाग रहा है। तो 24 घंटे अगर कंप्यूटर भी चलता रहे तो बलाखिर वो भी खराब होता है, उसे भी रेस्ट चाहिए। तो हम इंसानों के अंदर अल्लाह ताला ने जो नींद का एक निजाम रखा हुआ है वो इस तरह का होता है कि नींद के दौरान सारा जिस्म आराम करता है, दिमाग भी आराम करता है, सिर्फ दिमाग का खास हिस्सा जो चौकीदारी या पहरेदारी पे लगा हुआ है वो जागता है, बाकी सारा दिमाग सो जाता है। अब यूं समझे कि जिस दिमाग से हम जहानत का काम लेते हैं, सोचने का काम लेते हैं, ये नींद में आराम करता है। यही वजह है कि जब सो के एक आम आदमी उठता है तो वो फ्रेश होता है, तरोताजा होता है, तमाम जिंदगी के मामलात के ऊपर वो गुफ्तगू करने के लिए तैयार होता है और आने वाली हर मुश्किल के लिए वो आप कोई ना कोई मनसूबाबंदी करने की पोजीशन में होता है। मगर जिन लोगों के अंदर नींद में खराटों के साथ साथ सांस बंद होता है, जिसकी वजह से वो बार बार खुद उठ जाते हैं या उनकी फैमिली नोट करती है या जागने के दौरान, सो के उठने के दौरान ये लोग फ्रेश नहीं होते, सुस्ती का शिकार रहते हैं, थके थके रहते हैं, 6-8 घंटे सोने के बावजूद उन्हें लगता है कि नींद पूरी नहीं हुई, ये वो लोग हैं जिनमें खराटे बीमारी की अलामत है। ये नॉर्मल बात नहीं है। लिहाजा अगर आप या आपकी फैमिली में या करीबी दोस्तों में कोई शख्स ऐसा है जिसे खराटे भी आते हैं और नींद में वो बातें करता है, बुड़बड़ा जाता है, उठ जाता है, करवट लेता रहता है, चलना शुरू कर देता है, या जब सुबह उठता है तो उस वक्त सुस्ती, काहली, थकावट, नकाहत जिस्म में भरपूर होती है, सोने के बावजूद फ्रेश नहीं होता, तो ये शख्स, इनमें खराटों की जो आवाज है ये बीमारी की अलामत है। तो इन लोगों को अपने इलाज के लिए डॉक्टर को और खासतौर पे पल्मोनोलॉजिस्ट को, जो स्लीप मेडिसिन का भी एक्सपर्ट होता है, उसको दिखाने की जरूरत है, क्योंकि इस सूरत का नाम होता है स्लीप एपनिया, स्लीप डिसऑर्डर ब्रीदिंग, के नींद के दौरान सांस की खराबी होना। अब यहां पे सवाल ये आता है कि खराटे जो बीमारी की अगर अलामत नहीं है तो आते ही क्यों हैं, या अगर खराटे बीमारी की भी अलामत है तो ये आवाज, शोर पैदा कहां होता है? याद रखें, जिस आवाज से मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूं वो यहां पैदा होती है, वॉइस बॉक्स के अंदर, ये। जबकि खराटे की आवाज होती है ना, वो जो कौवा होता है और नाक के अंदर से होती है, यहां से खराटों की आवाज पैदा होती है। खराटों की आवाज
बिल्कुल जिस तरह सीटी की आवाज होती है, ये उसी असूल पे बनती है कि सांस का रास्ता तंग होता है और फेफड़े जोर से हवा अंदर खींचते हैं तो एक आवाज पैदा होती है जिसको खराटे का नाम दिया जाता है। अगर किसी शख्स में नाक के अंदर एलर्जी, केरा, सोजिश, नाक के गदूर बड़े हुए हों, हड्डी की ग्रोथ हो, उसको भी खराटे आ जाते हैं। और जिसका इलाज उस मरीज के अंदर नेजल प्रॉब्लम का ट्रीटमेंट करेंगे तो खराटे खत्म हो जाएंगे। सिमिलरली दूसरा वो शख्स जिसके टॉन्सिल्स बड़े बड़े हैं या जिसका जो कौवा है वो बहुत लंबा है, उसको भी नींद के अंदर खराटे आ जाते हैं। उस शख्स के खराटों का जो हल होता है वो गले की इन्फेक्शन, सोजिश, उसका ट्रीटमेंट, या वो शख्स बिल्कुल सीधा ना लेटे, करवट के बल लेटे, तो करवट के बल लेटने से उस शख्स के खराटे खत्म हो जाएंगे। इसके अलावा जो लोग बिल्कुल फ्लैट लेते हैं उनमें भी खराटे आते हैं, और जब वो थोड़ा इंक्लाइन हो जाते हैं, इस पोजीशन में आ जाते हैं, सराना ऊंचा, पाँव नीचे की तरफ, उनमें भी खराटे खत्म हो जाते हैं। तो ये जो कॉमन वजूहात है खराटों की, नाक के अंदर सोजिश, गले में सोजिश, वो मैंने आपको बता दी है और उसका हल भी सिंपल है। मगर जिस शख्स के अंदर खराटों के साथ साथ उसे नींद में सांस भी बंद हो जाता है, या वो सुबह उठने के बावजूद तबीयत फ्रेश नहीं रहती, सुस्ती का शिकार रहता है, और जागने के दौरान जो अल्लाह ताला ने काम का वक्त बनाया है वो शख्स बार बार नींद की तलब में रहता है, या मौका मिलते ही छूटा ले ऊँघ आ जाती है, तो ये शख्स असल में नॉर्मल नहीं है, ये बीमार है और इनको स्लीप एपनिया या स्लीप डिसऑर्डर ब्रीथिंग का प्रॉब्लम हो सकता है, जिसके लिए ये अपने डॉक्टर से इब्तदाई मशवरा कर सकते हैं। और उसके साथ साथ पल्मोनोलॉजिस्ट डॉक्टर्स, हमारी टीम, हमसे भी रब्ता कर सकते हैं। हम फिर आपकी रहनुमाई करेंगे और बताएंगे कि आपके केस में जो खराटे हैं सिर्फ आवाज है या इसके अंदर कोई बीमारी का उनसर भी मौजूद है, और फिर इसकी क्या वजह है, इसकी शिद्दत कितनी है और इसका इलाज कैसे होगा। आज की हेल्थ टिप ऑफ द डे के साथ मुझे इजाजत दीजिए। अपना और अपने अजीजों अकारब का भरपूर ख्याल रखिए। फी अमान अल्लाह। खुदा हाफिज।